अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अली और मैं ताल्लुक़ रखता हूं दिर लोअर से और ये है मेरा फर्स्ट व्लॉग। मुझे बचपन से एक शौक़ था यूट्यूबर बनने का। मैंने कुछ चैनल बनाया फिर कंटिन्यू नहीं रख पाया। इसकी मेन दो रीज़न थी। नंबर 1 व्यूज़ नहीं आ रहा, नंबर 2 कंसिस्टेंसी। मैं आपके लिए लेके आऊँगा फ़नी शॉर्ट्स, व्लॉग, फ़नी वीडियोस, चैलेंजेस। वीडियो लाइक करें एंड डोंट फॉरगेट सब्सक्राइब।